आज मैं आपको एक ऐसा स्नैक्स बताने जा रही हूँ जो बच्चों के लिए बहुत हेल्दी और टेस्टी है। मेरा बेटा तो इसे बहुत लाइक करता है। अक्सर जब हम बाहर जाते हैं तो अगर हमारे बच्चों को छोटी मोटी भूख लग जाती है तो हमारे पास उनको खिलाने के लिए कोई भी हेल्दी ऑप्शन नहीं होता है। मैं अपने बेटे के लिए रखती हूँ ये एनर्जी क्यूब्स, जो टोटली योगर्ट एंड फ्रूट से बना हुआ है। इसमें नो प्रिजर्वेटिव, नो एडेड शुगर, नो बाइंडर है। मैं इसको मंगाई हूँ रोरोसोर ब्रांड से। इसमें कई सारे फ्लेवर आते हैं, वैसे तो सभी टेस्टी है, बट मेरे बेटे का फेवरेट है मैंगो फ्लेवर। जब मैंने इसे मंगाया तो मुझे इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी लगी, जो काफी क्लीन और हाइजीनिक थी। इस योगर्ट मिल्क की खास बात यह है कि ये जीभ पे रखते ही डिसॉल्व हो जाता है। इससे बच्चे को चोकिंग का कोई भी खतरा नहीं होता है। ये योगर्ट मिल्क वर्किंग मॉम्स के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। मेरा बेटा तो इसे बहुत इंजॉय से खाता है, इसलिए आप भी अपने बच्चों के लिए मंगा सकते हैं।